आप अनार खाते हैं तो कभी भी अनार के छिलकों को आप मत फेंकिए। उसको आप छाया में सुखा कर रख लीजिए एक डिब्बे में बंद करके। और जब भी किसी को खाँसी होती है तो आप थोड़े से अनार के छिलके डालिए उसमें, 1 गिलास पानी में, आधा चम्मच काली मिर्च और 4 से 5 लौंग। 1 गिलास पानी में जब जलकर आपका आधा रह जाएगा तो उसको आप खाना खाने के बाद रात को सोते समय पी लीजिए। आपकी चाहे सूखी खाँसी हो या कफ वाली खाँसी हो, आपको तुरंत आराम मिलेगा। राधे राधे।